हेलो। हाँ जी, कौन? किससे बात करनी है आपको? आपने कॉल किया, नाम बताओ। किससे बात करनी है आपको? यार, आई थिंक गलती से कॉल लग गया होगा। पता नहीं कैसे कॉल लग गया होगा। अच्छा छोड़ो, कोई बात नहीं। क्या आप मुझसे बात करना चाहोगे? अच्छा, वैसे आपको कोई प्रॉब्लम तो नहीं है ना मुझसे बात करने में? कंफर्टेबल हो ना? वैसे ही आपने मेरा नाम तो पूछा ही नहीं। हाँ, तो मेरा नाम मुस्कान है। और आप बताइए। तो फिर आप मेरे दोस्त तो बनोगे ना? चलो ठीक है, बाय। बाद में बात करते हैं।